आज की इस वीडियो में बात करेंगे कार्यपालक सहायक रोहतक जिले के लिए जिन जिन लोगों ने टाइपिंग टेस्ट का एग्जाम देने गए थे। अभी दोस्तों आप लोग का रिजल्ट आ गया है, कट ऑफ मार्क्स भी आ गया और आप लोग का नेक्स्ट एग्जाम कब होने वाले हैं वो भी आ गया। चलिए हम आप लोग को पूरा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग जो है ये दो पीडीएफ है, इस दोनों पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। तो फर्स्ट वाला पीडीएफ को हम लोग डाउनलोड करके देखते हैं क्या सब जानकारी है। चलिए हमने यहाँ पे डाउनलोड कर लिए। अब मैं दोस्तों आप लोग को बता देता हूँ, यहाँ पे देख पाएंगे आप लोग मिनिमम कट ऑफ मार्क्स हिंदी और इंग्लिश के लिए। अगर आप लोगों ने हिंदी और इंग्लिश दोनों में दोस्तों 20-20 से ज़्यादा नंबर लाए हैं, मान के चलिए 21 भी नंबर लाए, तो आप लोग को यहाँ पे पास करा दिया गया। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अपने एप्लीकेशन आईडी नंबर मिलाइए। उसके बाद आप लोग का यहाँ पे एप्लीकेट नेम, अपना नाम और आपके फादर्स के नाम, डेट ऑफ बर्थ मिला लीजिए और सामने आप लोग देख लीजिए आप लोग का हिंदी और इंग्लिश का यहाँ पे जो मार्क्स दिया हुआ है। टोटल यहाँ पे दोस्तों 800 स्टूडेंट के यहाँ पे जो पास कराया गया है। आप लोग एक बार जो ऊपर आइए और यहाँ पे सर्च करके देख लीजिए अपना नाम। जैसे हमने यहाँ पे एक नाम एग्जाम्पल के तौर पे सर्च किया तो देखिए यहाँ पे सजेस्ट में ले लिया। इसी आपको पूरा नाम देख यहाँ पे सर्च कीजिए और देख लीजिए अगर आप लोग पास हो गए हैं तो यहाँ पे जो आप लोग का अपना नंबर देख लीजिएगा। ठीक है, नंबर देखने के बाद चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ आप लोग का जो है नेक्स्ट एग्जाम कब होने वाले हैं। अब दोस्तों आप लोग का जो सेकंड नंबर यहाँ पे पीडीएफ है इसको आप लोग को डाउनलोड करना है। चलिए इसमें क्लिक करते हैं और हम लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए हमने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे शेड्यूल्स फॉर सेकंड स्टेट एग्जामिनेशन फॉर द पोस्ट ऑफ एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट। ठीक है, और यहाँ पे देख पाएंगे एग्जामिनेशन वेन्यू, आप लोग का जो एग्जामिनेशन जो सेंटर है उसका नाम दिया हुआ, क्या नाम है यहाँ पे देख पाएंगे, जनता दरबार हॉल, कलेक्टर कैंपस रोहतास सासाराम। ठीक है, ये जो आप लोग का एग्ज़ाम सेंटर का नाम है और यहाँ पे टाइम टेबल दिया हुआ है। तो आप लोग का एग्ज़ाम डेट जो देख पाएंगे 29/11/2018 और यहाँ पे देख पाएंगे सीरियल नंबर दिया हुआ है 1 से लेकर 200 तक का दोस्तों 9 बजे से सुबह 11 बजे तक होने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ पे 200 से लेकर 400 के लिए सुबह 11 बजे से 1 बजे तक आप लोग का पीएम तक होने वाले हैं। उसके बाद जो है 401 से लेकर 600 तक यहाँ पे टाइम देख लीजिए, 600 लेकर 800 तक यहाँ पे टाइम देख पाएंगे। ठीक है, अब दोस्तों इंपॉर्टेंट बात आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे, आप लोग का जो एग्जाम होने वाले हैं सेकंड एग्जामिनेशन, उसमें दोस्तों आप लोग का MS वर्ड, MS एक्सेल और MS पावर पॉइंट से आप लोग का जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी टोटल इंग्लिश में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो MS वर्ड, MS ऑफिस को रट लीजिए, सारा क्वेश्चन उसी से आएंगे। और दोस्तों मैं प्रयास करूंगा कल आप लोग को एक PDF देने का, उसमें जो पूरा आप लोग को जानकारी हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे आशा करूँगा आप लोग को वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा होगा। अच्छा लगा तो आप लोग लाइक कीजिए और बने रहिए हमारे साथ इसी तरह और भी जानकारी पाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय।